சரசங்க ஜாலக்ஜி மோகன்ஜி பாகவத்ஜி அவங்க நம்ம கூட நம்ம மதியில இருக்காங்க அவங்க முழுக்க நமக்கு அறிமுகமாக இருக்கு பெரிய அறிமுகம் தேவையில்லை அதுக்கு தொடர்ந்து நம்முடைய சவுத் ஜோன் பாக ரெண்டு பெரியவங்க மேடையில் இருக்காங்க அவங்கள அறிமுகப்படுத்துகிறேன் திரு எத்திராஜி அவங்க இந்த பகுதியில் பல ஆன்மீக காரியங்கள் அந்த விஷயங்கள் பண்ணுறது கோயில் விஷயம் பொது வேலைகள் அதில் ஈடுபட்டிருக்காங்க நம்ம ஊரில் எல்லாருக்கும் நம்ம ரொம்ப நல்லா தெரிஞ்சவங்க அவங்க நம்ம மதியில் ஊர் பொது காரியங்களில் ஈடுபட்டு வேலை செஞ்சுருக்காங்க அவங்க நம்ம கூட இந்த நிகழ்ச்சியில் இருக்காங்க இதை தவிர ஆர்எஸ்எஸ்லேருந்து பல திரு முகுந்தாஜி அவங்க இருக்காங்க சங்கத்தினுடைய அகில பாரத சங்கத்தினுடைய அகில பாரத வெளி தொடர்புகள் அதுக்கான பொறுப்பாளர் அப்படி அவங்க இருக்காங்க ஷாம்குமார்ஜி சங்கத்தினுடைய அகில பாரதத்தினுடைய தர்ம பிரச்சாரம் விழிப்புணர்வு பிரச்சாரம் அதனுடைய அகில பாரத பொறுப்பாளராக இருக்காங்க அவங்க நம்ம கூட நிகழ்ச்சி இருக்காங்க திரு ஜெகதீஷ் பிரசாத்ஜி உடற்பயிற்சிக்கான பொறுப்புகள் இருக்கு அதுக்கு அகில பாரத பொறுப்பாளராக இருக்காங்க அவங்க நம்ம கூட இருக்காங்க திரு சண்முகநாதன்ஜி மேகாலயா மாநிலத்துடைய முன்னாள் கவர்னர் அவங்களும் நம்ம கூட நிகழ்ச்சி இருக்காங்க சங்கத்தில் பல பொறுப்புகள் தமிழ்நாட்டில் இருக்கு அவங்களும் நம்ம கூட நிகழ்ச்சி இருக்காங்க அடுத்து பெறுகிறது இந்த நிகழ்ச்சிக்கு வந்திருக்கின்ற பெரியவர்களை பாலசுந்தரம் அவர்களே இங்கே அறிமுகப்படுத்துறாங்க அவர்களுக்கு என் சார்பாக நன்றியை வணக்கத்தையும் நன்றியை தெரிவித்துக் கொள்கிறோம் இந்த நிகழ்ச்சிக்கு சிறப்புற ஏற்கனவே சொல்லிட்டாங்க அந்த ப்ரோக்ராம் லிஸ்ட்டு அது பிறகு இந்த நிகழ்ச்சி நடைபெறும் இங்கே வந்திருக்கின்ற மத்திய சங்க பொறுப்பாளர்கள் ஆர்எஸ்எஸ் மத்திய சங்க பொறுப்பாளர்கள் அவர்களுக்கும் அவங்க தெய்வபக்தி பாடல் பாடினதுக்காக அப்புறம் அடுத்தடுத்த நிகழ்ச்சிகள் தொடரும் இந்த மங்களவாரம் சொல்லிட வேண்டும் மங்கள கண்டிகை ஸ்லோகம் மங்களவாரம் சொல்லிட வேண்டும் மங்கள கண்டிகை ஸ்லோகம் இதை ஒன்பது வாரம் சொல்லுவதாலே உமையவ திருவல் சேரும் இதை ஒன்பது வாரம் சொல்லுவதாலே உமையவ திருவரும் சேரும் உமையவ திருவரும் சேரும் ரக்ஷ ரக்ஷ ஜெகன்மாதா சர்வசக்தி ஜெய துர்கா ரக்ஷ ரக்ஷ ஜெகன்மாதா சர்வசக்தி ஜெய துர்கா படைப்பவளவளே காப்பவளவளே அழிப்பவளவளே சக்தி அபயம் என்ற சரண் புகுந்தாலே கடைக்கலம் அவளே சக்தி படைப்பவளவளே காப்பவளவளே அழிப்பவளவளே சக்தி அபயம் என்ற அவள் சரண் புகுந்தாலே அடைக்கலம் அவளே சக்தி ஜெய ஜெய சங்கரி சௌரி மனோகரி அபயம் அளிப்பவள் அம்பிகை பைரவி சங்கரி கௌரி மனோகரி அபயம் அளிப்பவள் அம்பிகை பைரவி சிவ சிவ சங்கரி சக்தி மகேஷ் माननीय क्षेत्र संघ चालक जी माननीय महानगर संघ चालक जी मंच पर उपस्थित सभी मान्यवर एवं नागरिक सज्जन माता भगिन पहले तो आपका शुभ चिंतन मैं करता हूँ पुंगल तिरुड़ा वाल टिक्कल ऐसा कहते हैं ना अपने यहाँ ये जो पर्व है पूरे भारत में संपन्न होता है और मेरे लिए आनंद की बात है कि आज और इसके पहले भी एक बार तिरुपुर में पोंगल के दिन में उपस्थित था आज सूर्य पोंगल है तिरुपुर में माटू पोंगल तो तीन दिन पूरा पर्व यहां होता है भारत में और कहीं तीन दिन नहीं होता
तो इस उत्सव का पूर्ण स्वरूप तमिलनाडु में हमको देखने को मिला। पहली जो बात है, नई फसल नवान्न घर में आता है, समृद्धि का प्रतीक है, तो लक्ष्मी की पूजा होती है, सूर्य की पूजा होती है, क्योंकि सूर्य ऊर्जा बढ़ाता है, दिन बड़ा होने लगता है, सूर्य की तपस्या है, ऐसा कहते हैं। सूर्य का एक रथ है, लेकिन रथ को एक ही व्हील है, एक ही चक्का है, घोड़े साथ है, लगाम सांपों के है, और रास्ता है नहीं, फिर भी रोज सूर्य इधर से उधर जाता हुआ दिखता है। ऐसी तपस्या करके पूरे विश्व को प्रकाश देने वाला सूर्य, स्वाभाविक उसकी हम पूजा करते हैं। पूजा करना यानी जिसकी पूजा करते उसके जैसा होने का प्रयास करना। तो लक्ष्मी की पूजा करते, लक्ष्मी शक्ति रूपा है, तो शक्तिवान बनना है, तपावान बनना है। सूर्य का तप है, सूर्य के पास प्रकाश है, ज्ञान है, सतत कर्म करने का उत्साह है, और फिर गौ पूजा करते हैं, कल करते हैं, मैंने आज ही किया, कल ही करते हैं ना, अपने लिए काम करने वाले पशु उनके प्रति भी हम कृतज्ञता है। और हमारे लिए काम कौन करता है, सभी काम करते हैं। तो गौ एक प्रतीक है पूरे पर्यावरण का, पूरे पर्यावरण के लिए हम कृतज्ञता व्यक्त करते हैं। ये साल भर करना है, आज प्रतीक रूप में किया है, और आखिरी दिन काणम पोंगल, उसमें जाते हैं हम लोग, सबको मिलते हैं, जो जो अपने हैं उनको मिलना है। तो अपने कौन है, अपने रिश्तेदार भी है, लेकिन अपने लिए काम करने वाले अनेक लोग हैं। हम हेयर कटिंग करते हैं, हमारी हेयर कटिंग कोई करता है, वो भी हमारा काम करता है, उसको भी मिलना है। हम लॉन्ड्री में अगर कपड़े देते हैं तो लॉन्ड्री वाला भी हमारा काम करता है, उसको भी मिलना है। हमारा कुटुंब, ब्लड रिलेशंस, ये एक बात है। जब हम परिवार कहते हैं तो परिसर में जो कुछ है, जो हमारा काम करते हैं, हमारे लिए उपकारक होते हैं, हमारे मित्र बनकर हमारे जीवन को चलाते हैं, सबको मिलना, सबको शुभ चिंतन देना, और चक्करे पोंगल खाना, वो मीठा है, सबके साथ मधुर संबंध होना चाहिए, मधुर भाषा होनी चाहिए। भाषा कटु रही तो झगड़ा होता है, झगड़ा नहीं करना है। भाषा कटु हुई तो दूसरे को तकलीफ होती है। कुरल में कहा है ना, तीन आल सूत्र पुनः उल्लारुम आराधे नामिनाल सूत्र बड़ू। तो ये तीस, ती से घाव नहीं करना, ती जलाना नहीं कहीं। ये सब स्मरण करके इसको आगे अपने जीवन में चलाना, इसका संकल्प करना। पोंगल आनंद का दिन है, पोंगल संकल्प का भी दिन है। सूर्य जैसे तपश्चर्या करता है, वैसे सबके साथ स्नेह मधुर संबंध रखना, सबके गलतियों को क्षमा करना, और अपने लोगों को साथ रखना, अपने लोगों का शुभ चिंतन करते सारा कर्म करना, ये तपस्या साल भर करनी है। ऐसा पूरा अर्थ पोंगल का तमिलनाडु में आने पर अनुभव होता है तीन दिन में। बाकी जगह एक ही दिन में थोड़ा थोड़ा करते हैं, अर्थ तो यही है सर्वत्र, परंतु उसके प्रत्यक्ष आचरण के लिए कुछ प्रतीक रूप कार्यक्रम तीनों दिन यहां पर होता हुआ मैंने देखा।
बहुत संतोष हुआ, बहुत उत्साह मिला, बहुत प्रेरणा मिली तिरुपुर में भी और यहाँ पर भी। आज पर्व त्योहार का दिन है तो कहीं ना कहीं करना ही है, तो अपने बंधुओं ने कहा आप यहाँ चलिए, तो मैं आपसे मिलने के लिए आया। तो मुझे नए अपने लोग है तो पुराने ही अपने, लेकिन प्रत्यक्ष दर्शन उनका हुआ, इसलिए आप सब लोगों का मैं धन्यवाद करता हूँ, फिर एक बार आपका शुभ चिंतन करता हूँ और मेरे शब्दों को विराम देता हूँ। मोड़पेपे चेन्नईर गोपाल विवान मिवी सतोषान विषय मुंब ना तिरपूर मोल पोंगल निकल कल நம்ம விழால நம்ம கூட இருக்கிற திரு பாலசுந்தரம் ஜி ஏற்கனவே சொல்லியிருக்கேன் ரொம்ப